तो हेलो दोस्तों, आप लोग कैसे हैं? मस्त स्वस्थ है। हमारा चैनल में आप लोग सभी व्यस्त हैं। तो दोस्तों देखिए, हम मिक्सचर मशीन का खरीदने आए धनतेरस में, तो खरीद लिए हैं। और देखिए भैया का दुकान है बहुत बड़ा। तो ये दुकान का नाम है, क्या नाम है भैया? श्री कृष्णा इलेक्ट्रिशियन इलेक्ट्रिकल। हाँ दोस्तों, इस दुकान पे आप लोग भी आइए, आप शॉपिंग कीजिए अच्छे और धनतेरस का लाभ उठाइए। एकदम ऑफर है, एकदम सस्ता से सस्ता है। आप लोग आइए जल्दी इस दुकान में। आप लोग भी जल्दी प्यारा सी शॉपिंग कीजिए। तब नमस्ते, प्रणाम, बाय बाय।